बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको ब्रोनोकाल सिरप के बारे में बताऊंगा। ब्रोनोकाल सिरप एक शेड्यूल डी मेडिसिन है। ब्रोनोकाल सिरप जिन अलामात में मुफीद है वो ये हैं: प्रोडक्टिव कफ, ऐसी खांसी जिसमें बलगम का अखराज हो रहा हो या ऐसी खांसी जिसमें बलगम का मुकम्मल तौर पर अखराज ना हो रहा हो, तो ऐसी कंडीशन में ब्रोनोकाल सिरप बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित होता है। एलर्जिक कफ एसोसिएटेड विद कॉमन कोल्ड, मौसम की तब्दीली की वजह से नज़ला ज़ुकाम के साथ जब खांसी शुरू हो जाए तो उस वक्त ब्रोनोकाल सिरप का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होता है। इसी तरह जिन पेशेंट को अस्थमा की प्रॉब्लम होती है तो एस्थमिक कंडीशन में भी ब्रोनोकाल सिरप का इस्तेमाल फ़ायदेमंद साबित होता है। ब्रोनोकाल सिरप की राइट डोज क्या होगी? ब्रोनोकाल सिरप क्या प्रेग्नेंट खवातीन इस्तेमाल कर सकती हैं? ब्रोनोकाल सिरप के साइड इफेक्ट क्या हैं? ये सब कुछ आज की वीडियो में शामिल है। मैं हूं आपका फार्मासिस्ट डॉक्टर AH मंडल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जी तो दोस्तों, ब्रोनोकाल सिरप प्रेग्नेंट खवातीन इस्तेमाल नहीं कर सकती। बच्चों में जिनकी उम्र 13 साल से ज्यादा है उनमें ब्रोनोकाल सिरप की राइट डोज होगी हाफ टी स्पून सुबह और हाफ टी स्पून शाम में, और बड़ों में ब्रोनोकाल सिरप की राइट डोज होगी 2 टीस्पून सुबह और 2 टीस्पून शाम में। अगर आप ब्रोनोकाल सिरप को नीम गर्म पानी में मिक्स करके इस्तेमाल करेंगे तो इसका जो इफेक्ट है वो बहुत ज्यादा फास्ट हो जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे ब्रोनोकाल सिरप के साइड इफेक्ट के बारे में, जिसके इस्तेमाल से कुछ पेशेंट में स्किन रैशेस हो सकती हैं, सेडेशन तो अक्सर को होती है, इसी तरह एपिगैस्ट्रिक पेन भी हो सकती है, कुछ पेशेंट में वोमिट भी हो सकती है। जी तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।